ये देखो गाइस, ये जा रहा है। हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज अपन जा रहे हैं मोहादी वाटरफॉल इंदौर, जो कि है यहाँ पे बिचौली हफ्सी के पास। मैंने सुना है कि वो बहुत अच्छी जगह है, वाटरफॉल है पहाड़ों के बीच में, बहुत अच्छी जगह है। यहाँ पे पहले गाड़ी पार्किंग के टिकट लेना पड़ता है 10 रुपये जितने भी हैं। उसके बाद तुम जाओ, नीचे उतरो, नहा भी सकते हैं वहाँ पे। अगर तुम फैमिली के साथ जाते हो तो एक नंबर प्लेस है। आखिर तक मेरे साथ बने रहो, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, मेरी वीडियो पे कमेंट करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। चलते हैं अपन। ये जी अपनी गाड़ी, अपन इस गाड़ी से जाएंगे वाटरफॉल देखने, मज़ा आएगा। अभी तो हम हैं हमारे घर के पास, निकलेंगे थोड़ी सी देर में। चलो अपन बैठ जाते हैं गाड़ी में। बैठ चुके अपन अपनी गाड़ी में। अब एक और मेरा भाई आ रहा है, अमन, और स्पीकर भी लेना है, वो लेकर जाते हैं। वहाँ पे मस्त खाएंगे। ये इसने अभी से खाना चालू कर दिया है, मोटी ने। ये हो चुकी है गाड़ी चालू। ये हम तीनों पीछे बैठे हैं, मेरी दीदी, भैया और मेरे एक भैया जो ड्राइव कर रहे हैं, और आगे दीदी बैठी है जिनका आज बर्थडे, इसलिए हम सब जा रहे हैं। ये हमारी कॉलोनी से बाहर निकलने का रास्ता है, हम यहाँ से बाहर निकलेंगे। बने रहो मेरे साथ वीडियो में, बहुत मजा आने वाला है आगे। गाइस व्यू कितना मस्त आ रहा है, बादल इधर देखो। ये हम निकल चुके हैं बाहर महालक्ष्मी नगर गेट से, और ये हमारी लोकेशन है। मेरी वीडियोस में इधर इसी साइड शूट करता हूँ गाइस, देख सकते हो तुम। ये वही रोड है, ये वही जगह है, यहाँ पे मेरी रील शूट है। मतलब अच्छा लगता है, मेरा पैशन है वीडियो बनाना। मैं कैसे भी बनाऊँ, मेरे को अच्छा लगता है। ये एक नंबर प्लेस है गाइस, शूट करना हो तो आपको। अभी अपन मोहादी वाटरफॉल जाएंगे, बहुत मजा आने वाला है वहाँ पे। डीजल, ये देखो साउंड बॉक्स ला चुके हैं, इसमें गाने बजाएंगे क्योंकि इसका साउंड चालू है, बट चूहों ने बताओ इसकी वायरिंग काट दी है, इसलिए वो साउंड चल नहीं रहा है। तो हमने सोचा अभी इसको सही बाद में कराएंगे, अभी इससे बजा लेते हैं। अच्छा है, JBL का साउंड बॉक्स है। और ये आगे ट्रैक्टर आ चुका है, बने रहो मेरे साथ। ये लग चुके हैं हम 3 लाइन पे, और यहाँ से एकदम सीधे जाएंगे तो लग जाएंगे बाईपास। बाईपास से लेना पड़ेगा हमको राइट जाके लास्ट में बिचौली हफ्सी आता है, उधर से जाना पड़ेगा। इंदौर से 30 किलोमीटर दूर है वाटरफॉल। मतलब जगह अच्छी है, मैं गया तो अभी तक एक भी बार नहीं हूँ, पर मैंने सुना है उसके बारे में। हम लग चुके हैं बाईपास पे लग गए, खाते खाते सफर का मजा लेते हुए। ग्रीन एप्पल का कुछ नहीं हुआ, वो उनका बाहर का सामने धूल, तो ये अभी ब्रिज तैयार नहीं है, तो यहाँ पे धूल मिट्टी बहुत उड़ती है। अपना वो निपटेगा ना अपना। हम अभी इस साइड जा रहे हैं, उधर से घूम कर आना पड़ेगा क्योंकि हमसे रोंग साइड जाना पड़ता। गाइस एक्सीडेंट हो गया यहाँ पे, ओरा माइनस हो गया। मजा आया। ये हम घुस गए हैं ब्रिज के अंदर। उसको बोलते यार, अरे यार ये भाई साहब चालू करा था मैंने। वहाँ से हम टर्न ले लिया है, बता रहे हैं उधर ही बिचौली हफ्सी। तो अभी टिक कर देता। यहाँ से बिचौली हफ्सी है 8 किलोमीटर, फिर बिचौली हफ्सी से वो है 22 किलोमीटर। यहाँ से नहीं, मतलब हमारे घर से है बिचौली हफ्सी 8 किलोमीटर, और यहाँ से वो है 22 किलोमीटर। और अभी जाम बहुत, मतलब जाम तो नहीं कहेंगे इसके ऊपर, हाँ ट्रैफिक बहुत है। सामने ट्रक चल रहे हैं, पीछे देख लो पहले, बहुत सारे ट्रक चल रहे हैं। ये पीछे देखो बहुत सारी गाड़ियाँ चल रही है, तो टाइम तो लगेगा, पर हाँ मजा आएगा। भाई ये क्या हो गया, ट्रैक्टर तो एक टांग पे मूत रहा है। ये फोनिक्स मॉल है, जो कि MP का सबसे बड़ा मॉल है। इसके अंदर 108 कंपनी है आउट ऑफ इंडिया, और ये इंदौर खंडवा बाईपास पे है, जो कि इंदौर जहाँ से अपन अंदर जाते हैं इंदौर बाईपास से, उसके जस्ट सामने। 18 किलोमीटर बाकी है यहाँ से, अभी देखा हमने मैप में 15 मिनट का रास्ता बता रहा है। टोर्नेडो वाटर पार्क के पास में ये जो ब्रिज है, यहाँ से अपने को लेफ्ट लेना है, ये है वो रास्ता।
हमने ले चुके हैं लेफ्ट मोरा ब्रिज। यहाँ से टोर्नेडो वाटर पार्क सर्च कर लेना, ये वाला ब्रिज जो बिचौली हप्सी है, बिचौली हप्सी के आगे वाला ब्रिज। यहाँ से अपने को लेफ्ट मुड़ना है, लेफ्ट मुड़ने के बाद सीधे चलना है। ये यहाँ पे तारा मंडल है, ये यहाँ से अपने को सीधे की साइड आना है, अंदर गेट दिख जाएगा। ये रहा पूरा तारा मंडल, इसके अंदर चीते हैं, शेर है, बहुत सारी चीजें हैं। वो गाड़ी है ना, वो वहाँ से उधर की साइड अंदर जाने का रास्ता है, वो अंदर जाते हैं वहाँ से। उसमें वो पानी एक ही है पूरा, वहाँ पे भी चले जाओ। बहुत प्यारा व्यू आ रहा है यहाँ से। ये देखो जग्गू बंदर उनको आगे का व्यू देखने के लिए ये ऐसे भाई साहब आगे बहुत प्यारा व्यू आ रहा है, पीछे से देख सकते हो आप। रास्ते में आपको द मंत्रा भी दिखेगा, बहुत वो है खाने पीने की जगह है, खाने की है, पानी और पीने की है। ये अपन आएंगे तो यहाँ पे मंदिर के पास से इधर भी रास्ता जाएगा, एक इधर भी रास्ता जाएगा जहाँ पे फाटक लगी है। अपने को ये वाला रोड सीधे आना है, वो बीच के पास से ज्यादा रास्ता वो नहीं है, सीधे सीधे आना है आपको। और बाकी जहाँ जैसा टर्न है वो तो मैंने वीडियो में दिखा ही रहा हूँ मैं। हमें लगा यही होता। ये देखो अपन सीधे सीधे आएंगे, यहाँ पे ये कॉलोनी आएगी, ये कॉलोनी के पास से अपने को सीधे आना है। यहाँ से सीधे आओगे तो यहाँ पे एक ऐसा पुतला बन जाएगा, ये बाबूजी चौक करके है, इससे अपनों को एकदम ऐसा सीधे आना है। इधर दो गली है, उधर नहीं जाना, वो उधर से टर्न लेके इधर आना है। वहाँ से अपन सीधा आएंगे तो एक गली है इधर जाएगी, एक रोड इधर जाएगा और एक रोड इधर जाएगा। अपनों को यहाँ से लेफ्ट लेना है, वहाँ से अपन सीधा जाएंगे तो लेफ्ट लेना है। एक वो गली गई है, वो गली नहीं जाना अपनों को, लेफ्ट हल्का सा ऐसा टर्न है, मतलब लेफ्ट तो नहीं सीधा ही बोलेंगे उसको। ऐसा आप सीधा आओगे तो यहाँ पे आपको एक गुरुकुल का बोर्ड दिखाई देगा, वहाँ से एकदम अपन को सीधे जाना है। तो आपको एक से एक चीजें देखने को मिलेगी। इतनी जगह में बैठे। और अभी क्या हुआ भाई साहब, जैसे एक वो ट्रक जा रहा है ना, वो ट्रक भाई सामने से आ रहा है। हमारे ये लेफ्ट साइड में एक गाड़ी खड़ी थी, पेशेंट गाड़ी थी, तो हमको लगा के हम निकल जाएंगे और उसको भी लगा के निकल जाएगा, पर वो गाड़ी वो रोड एकदम, ये देखो रोड कितना सा है, तो वो उसने उस साइड पे नहीं था भाई ट्रक वाले ने, और हमारे साइड दबा दी बिल्डिंग, तो हमको एकदम से गाड़ी मोड़नी पड़ी भाई। वो मैं सीन रिकॉर्ड नहीं कर पाया, सब घबरा गए थे हम, क्योंकि वो ट्रक था भाई, वो क्या पता क्या ही हो सकता था, पर अभी तो ठीक है सब। हट जाओ, इनके सबसे बेची के दो, ये देखो ज्यादा ही जाएगी 1.5 लाख की है भाई साहब। आप हटे क्यों नहीं हमें देखकर, भैया क्या कर रहे हो? जय माता दी। वो बात है, गांव में घर बहुत प्यारे प्यारे लगते हैं यार। ये माता जी का पानी, मजा आता है यार इधर आके देखने में। 4 किलोमीटर गाइस 4 किलोमीटर आर लेफ्ट, बस हम पहुंचने वाले हैं बहुत जल्द, थोड़ा सा ही बाकी है रास्ता। अरे भाई हाँ बस यहाँ पे है, ये रास्ते खराब है। ऐसा ही तेरा ब्लॉग है, मेरा ब्लॉग अभी आड़ा टेढ़ा ही बनेगा क्योंकि रास्ता बहुत आड़ा टेढ़ा है। अरे मत ओ ड्राइवर, ड्राइवर ढंग से नहीं चला रहा गाड़ी भाई, ड्राइवर गाड़ी चलाते नहीं आ रही, ढंग से चला लो यार, तो इनकी सैलरी काटेंगे अपन। अरे स्कॉर्पियो तो है पर मेरा व्लॉग नहीं बन पा रहा यार ढंग से, पहला व्लॉग बना रहा हूँ मैं यार मेरी लाइफ का, तो जैसा भी हो प्लीज सपोर्ट करना मेरे को, और प्लीज सपोर्ट भी। अगर इस व्लॉग पे 200 से ज्यादा व्यूज आते हैं तो मैं नेक्स्ट बहुत जल्द डालूंगा। अरे आराम से चलाओ भाई। वाह भाई साहब क्या व्यू है, बहुत ही ज्यादा प्यारा व्यू है भाई, ये देखो सामने। और भाई पूरे जंगल में, पूरे ये रोड पे ऑफ रोडिंग रोड, मतलब बहुत ऑफ रोडिंग हो रही गाड़ी, और पूरे रोड पे हमारा वाला कोई भी नहीं है। ये क्या था भाई देख सकते हो क्या व्यू आ रहा है भाई, कसम से कैमरे में तो इतने अच्छे से दिख नहीं रहा होगा, यहाँ पर रियलिटी में बहुत प्यारा व्यू है। अगर आप कोई भी आओ यहाँ पर तो आप यहाँ पे फोटो क्लिक्स कर सकते हो, बहुत अच्छा व्यू है यहाँ पे। और अभी तो यहाँ पे अपन जाएंगे ना जहाँ पे मोहादी वाटरफॉल, वो तो इतनी मस्त जगह है, मैंने रिसर्च करा है उसके बारे में, बस ज़्यादा नहीं 1 किलोमीटर बाकी है यहाँ से,
बहुत जल्द अपन पहुंचने वाले हैं मोहाली वाटरफॉल। भाई साहब ये अच्छा व्यू जो रहता है यहाँ से सीधा के अपने को लेना है लेफ्ट, एक उधर रास्ता जाएगा और अपने को इधर जाना है। भाई साहब क्या व्यू है यार, इस रास्ते पे देख ही सकते हो आप, कितना प्यारा व्यू आ रहा है कसम से भाई। उधर से आते टाइम मैं फोटो क्लिक्स तो करवाऊंगा यार मैं। तब ये दोनों इंदौर से ऐसे ही बैठे हैं, सामने देखने में बड़ा मजा आ रहा है। मजा तो मेरे को भी आ रहा है पर मेरे को यहाँ से दिख रहा है, ऐसे यहीं से बैठने का मेरे को काम नहीं भाई। यहाँ से पर व्यू यार कसम से बहुत प्यारा व्यू है। अंदर है। उस रोड से अपन को एक ऐसा रास्ता मिलेगा जो कि राइट साइड में पड़ेगा, बस इस रास्ते पे आ जाना आप, बस ज्यादा नहीं 500 मीटर की दूरी पे होगा। अच्छे से ऊपर आने का एक रास्ता मिलेगा आपको, जो कि ये कार पार्किंग वगैरह ये सब है, और वहाँ से अपने को ये रास्ता यहाँ से ऊपर जाना पड़ेगा। कार पार्किंग है वहाँ पर, तुमको पहले यहाँ से टिकट लेना पड़ेगा। देखो ये लिखा मोहाली फॉल पार्किंग, कार 100 रुपए, बाइक 25 रुपए, नीचे जमा जाना मना है। ऐसा अपन ने टिकट ले ली है, अब अपन जाएंगे ये ऑफ रोडिंग करते करते ऊपर की साइड, फिर ऊपर से जाएंगे नीचे की साइड। भाई पसीना बहुत आ रहा है, गर्मी भी बहुत हो रही है, तो अच्छा हुआ मैंने सनस्क्रीन लगा ली थी। भाई बहुत मजा आ रहा है यार कसम से। तो बनी है साड़ी वाली। तो ऊपर आ गए अपन, ऊपर आके अभी उतरे हैं गाड़ी से, इससे आगे गाड़ी नहीं जाती। अब ये रास्ते से हमको जाना पड़ेगा पैदल। अब थोड़ा अच्छा लग रहा है, गाड़ी में तो बहुत हवा चल रही थी, वो गर्मी हो रही थी, हवा चल रही है। अब ये खेतों के बीच में है, अभी तो हम अभी पहाड़ पे हैं, अभी जाएंगे तब। ये है प्रिया दीदी, आज उनका बर्थडे, हैप्पी बर्थडे प्रिया दीदी। अरे हाथ तो मिलाओ। ये इनकी तरफ से ही है आज मोदी वाटरफॉल, इनका बर्थडे था इसलिए हम सब आए। इसी बहाने आपको भी मोदी वाटरफॉल देखने को मिल जाएगा, मेरे को भी मिल जाएगा क्योंकि मैंने भी नहीं देखा है। अगर आप आओ तो आपको टिप्स मिल जाएगी, यहाँ पे आओ तो क्या लेकर आना चाहिए, क्या नहीं लेकर आना चाहिए। आगे देखो, देखते हैं क्या होता है। ये पूरा गाँव है और ये गाँव के बीच में आई थिंक वो उधर एक खाई जैसा लग रहा है, उधर हो सकता है वाटरफॉल। यहाँ पे बहुत खेत है, यहाँ पे बहुत खेत है और यहाँ पे जंगली जानवर से भी खतरा है, तो प्लीज सतर्क रहें। किसी भाई साहब पानी की आवाज तो आ रही है, मेरे को पानी कहाँ है ये नहीं पता। हाँ पर यहाँ पे ये जरूर लिखा है, रील्स का रिस्क या जिंदगी से इश्क, क्या चुनेंगे? रील का रिस्क नहीं रे, जिंदगी का इश्क, जिंदगी से इश्क। ये हम अभी भाई इसके अंदर बहुत ज्यादा वो है, अभी अपन को जाना है वहाँ वो है ना, वो साड़ी से कुछ बना हुआ है ऑरेंज कलर का, वहाँ जाना है। उसके बाद अपनों को वो झरना दिखना चालू होगा, शायद बोल रहा हूँ मैं भी। और यहाँ से ये बहुत खाई है, अब तुमको वीडियो में दिख रही है या नहीं दिख रही है ये मेरे को नहीं पता, पर अभी तक मेरे को पानी नहीं दिखा यार। यहाँ पर आवाज तो आ रही है वाटरफॉल की, पर दिखा नहीं है अभी तक। जैसे ही दिखता है मैं बताता हूँ तुम सबको। गाइस फाइनली पानी दिख गया है, वो देखो ये रहा पानी। अब ये इसका वाटरफॉल कहाँ है इस पानी का वो देखना मेरे को जरूरी है। हाँ पर वो है भाई साहब, वो रहा वो देखो नीचे जा रहा है पानी, नीचे की साइड। चलो देखते अपन आगे जाके। ये देखो गाइस, ये जा रहा है पानी नीचे। और भाई अगर तुम मेरी बात मानो ना, यहाँ आओ तो खाने पीने का खाना पानी और ये लेकर आना, क्योंकि यहाँ पे ये जो दुकानें हैं ना, ये 5 रुपए का कुरकुरा 20-20 रुपए में बेचते हैं, और मैगी ये सब बना के बहुत महंगी बेचते हैं। तो आपका पैसा ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा अगर तुम ये सब अपने उससे लेकर आओगे तो। खुद सावधान, रेलिंग के पास जाना मना है, इंदौर संपर्क में 92। भाई कसम से बहुत प्यारी जगह यार, ये देख सकते हो तुम। ये देखो भाई, ये कुंड है अंदर। यहाँ जैसे कैमरे में शायद ही इतना अच्छा दिख रहा होगा, पर
रियल में बहुत प्यारी जगह दिख रही है भाई साहब लोगों को, बहुत प्यारी। भाई ये जो जाली लगी है ना, आपको वहाँ से यूटर्न लेना पड़ेगा जालियों से, फिर उसके बाद यहाँ से आना पड़ेगा। थोड़ा रिस्क है, पर अगर तुम ध्यान से चलोगे तो ऐसा कुछ होगा नहीं। पर हाँ, जगह बहुत प्यारी है कसम से। ये देख सकते हो तुम, जंगलों के बीच में। रास्ता यही है। भाई हमारा पूरा ग्रुप यहाँ पे, वहाँ से इतना तो नीचे उतर गए हैं हम, पर यहाँ से नीचे उतरने में हल्का सा डर लग रहा है। तो देखो भाई साहब, यहाँ पे रिस्क है पर मजा भी बहुत है। अगर तुम बी केयरफुल रहकर अगर चलोगे तो तुमको कुछ नहीं होगा, और अगर तुम ऐसे हवाबाजी में एकदम पास जाके कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो तो रिस्क है, होगा नहीं। सपोज देख सकते हो भाई साहब क्या व्यू है। मैं तुम सबको कहना चाहूंगा, प्लीज एक बार इंदौर के हो या इंदौर के आसपास के हो, एक बार इस जगह को विजिट करो। बहुत प्यारी जगह है, यहाँ पे नहा भी सकते हैं। फैमिली वाइज भी बहुत अच्छी जगह है। अगर आप अपनी फैमिली के साथ आ सकते हो, कपल्स आ सकते हो, सब आ सकते हैं। बहुत अच्छी जगह है, चलो चलते हैं, मजा आएगा, नहाएंगे करेंगे। मैं उस साइड नहीं गया हूँ, ये यहाँ से उस साइड बहुत प्यारा व्यू है। उस साइड की मैं एक दो क्लिप डाल दूंगा उधर जाकर, तो देख लेना। आई होप आपको ये पूरी वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज मेरे को तो गाइस ये पहुंच गए हैं हम पानी के एकदम पास। देख सकते हो आप, बहुत भाई साहब, अब देख सकते हो आप कितना प्यारा व्यू आ रहा है। ये यहाँ से नीचे है वाटरफॉल, और ये पूरा ऊपर से पूरा पानी आ रहा है। तो यहाँ पर नहा भी सकते हैं, ज्यादा गहरा पानी भी नहीं है। और पानी वो आपको वीडियो में से लग रहा होगा, बट वो पानी अच्छा पानी है, बारिश का पानी नहीं है, वो चलता हुआ पानी, और चलते हुए पानी कभी खराब नहीं रहते हैं। तो ये बस आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, ज्यादा नहीं, हल्की सी बहुत तो यहाँ पे फिसलन है। तो अगर तुम ध्यान से चलोगे तो कुछ नहीं होगा बिल्कुल। देख सकते हो भाई साहब क्या व्यू है। मैं एक दो क्लिप आपको उधर से भी डाल दूंगा, जो कि वो वाटरफॉल की है। अभी हम इस साइड आए, उस साइड का रास्ता अभी ब्लॉक करा गया है। थोड़े दिन पहले वहाँ पे कुछ हादसा हो चुका था, इसलिए मैं वो क्लिप डाल दूंगा, उस साइड जाके शूट करके आपके लिए उस साइड जाके शूट कर दूंगा, क्लिप डाल दूंगा। आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, एंड अपने दोस्तों में शेयर करें। और प्लीज़ अपने फैमिली के साथ, कपल के साथ, किसी के साथ यहाँ पे आओ और इस जगह पे घूमो। बहुत प्यारी जगह इंदौर के आसपास वाले। बाय।